जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय भारत संगवारी हो। अपन यूट्यूब चैनल से जी बहु शारदा में आप मन के बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो संगवारी हो? बने बने हो नहीं? उम्मीद करता हूँ बने बने हो। और यहाँ मैं हूँ स्वस्थ हो मस्त हाँ। त संगवारी हो, आम के मौसम आगे है ना, आम के सीजन चला थे। तो कौन कौन आम के चटनी धरे हो तेला बताऊ संगवारी हो। मैं तो जात हूँ आम के चटनी धरे ला, जेला आप मन के बीच शेयर करत हूँ। त संगवारी हो पसंद आई तो एक लाइक कर दू, ज्यादा से ज्यादा शेयर करूँ। और जो भी मोर यूट्यूब परिवार में नवा जुड़त हो सब्सक्राइब। त संगवारी हो देख सकत हो, एक मैं यहाँ आगे हो आम ला लेके बैठे हूँ। धोहूँ करके अच्छा से एला पानी में अच्छे से भिगा दूँ, फिर एक लेसी ला काटूँ। ये हरे संगवारी हो ये सीजन के आम पहला फल जेला में है अचार चटनी धरत हूँ। आम के अचार चटनी है ना। और एक में धो के निकाल दे हूँ, एक लेसी ला भी अच्छे से काट दे हूँ। गोही नहीं बंधा है संगवारी हो, देख सकत हो है ना। ये आसानी से कटा जाही, मैं काट के भी दिखाऊँ आप मन ला। चेयर बंधाथे त का है गोही ला चेयर बंधाथे कइथे संगवारी हो, और आप मन का कइथत पता नहीं। देख सकत हो चेयर नहीं बंधा है, गोही है तो एकदम आसानी से कटत है। और एला में हा साइज देख के काटूँ, बड़े रही त 4 फाकी करहूँ और छोटे रही त 8 फाकी करहूँ। बड़े रही त और छोटे रही त 4 है नहीं। तो बीच से मैं काट दे हूँ, देख सकत हो सब आम एकदम आसानी से कटत है। आम के चटनी धरहूँ मैं यहाँ, पहला सीजन के आम है संगवारी हो। ये सीजन के पहला फल है मतलब आम है नहीं। और तेकर में यहाँ चटनी धरत हूँ। और ये मोर तरीका हरे चटनी धरे के, देख सकत हो आधा कटे आधा नहीं कटे हवे। काटूँ छोटे बड़े सभे साइज के, वो ये करा पूरा कट के तैयार हो गए। देख सकत हो एकदम चेयर नहीं बंधा रही, आसानी से कट गए। गोही ला बाद में निकालूं करके निकाले नहीं रहे हो। अभी गोही निकाला था संगवारी हो, गोही के अंदर में एक झिल्ली जैसे परत रही थे, देख सकत हो मैं नाखून से निकाला था। ओला निकालना बहुत जरूरी रहते, नहीं तो आम के अचार हा खराब हो जाते। या चटनी है ना, आम की चटनी है खराब हो जाती है एक परत ला अगर नहीं निकालू तो। ऐसे करके हमला सबे गोही ला निकालना है, ओकर अंदर में जो परत रही थे झिल्ली जैसे वह ला निकालना है संगे में। ऐसे सुंदर सुंदर साफ सुथरा रही तब आम के अचार खराब नहीं हो। एक में सब ला काट दे हो, एक हल्दी ले हो 2 से 3 चम्मच, और शक्कर नमक ले हो, शक्कर की था 2 से 3 चम्मच नमक, और थोड़ा सा मैं में तेल डालूँ और मोवन कर दूँ एकदम अच्छा से है नहीं। तो मैं चम्मच के सहायता से नहीं करत हूँ, हाथे में मिलात हूँ। देख सकत हो स्टील के धमेला मिलात हूँ, ताकि एला मैं तुरंत सुपा या पर्रा में पलटी कर हूँ है ना। रात भर रखे से का है स्टील के बर्तन है खराब हो जाते, चर जाते कइथे फूट जाते है ना। तो एला मैं रात भर नहीं रखा। अभी सुबह का नेला में अभी के बजे थे 11 बजे थे। काट दे हूँ आमला अच्छे से धो धा के लीसी ला, 8 फाकी करे हूँ आम के। अब इमें हल्दी और नमक और थोड़ा से तेल डाल के मोवन करके रखा था। देख सकत हो एकदम अच्छे से हल्दी लग गया हवा। और वो आप मन चम्मच से करहूँ तो चम्मच से भी कर सकता हो, वैसे हाथ से ज्यादा अच्छा से मिलाही और नमक और हल्दी है लग जाये। थोड़ा सा तेल कम होगी से तब फिर बीच में डाले हमें तेल, देख सकत हो है ना। कई जन मन पानी और नमक और हल्दी के मोवन देते थे, मैं थोड़ा सा तेल डाल दे हूँ और ओला सुपा में उलट दे हूँ। देख सकत हो धूप में दिखाऊँ मैं एकदम अलग अलग एक एक ठो सुखाए की जरूरत नहीं संगवारी हो, दिन भर हमला धूप दिखाना है। एला मोर बेटा लेके धूप में, देख सकत हो धूप में रख दे हूँ, दिन भर धूप में रखी। ओकर बाद में मसाला तैयार करहूँ। एक बाद आमला धूप में रख के मसाला के तैयारी करत हूँ। देख सकत हो सरसों 1 पाव ले हमें जेला भूंजत हूँ, और ओकर बाद में सौंफ भूंजत हूँ। ऐसे बारी बारी करके सब सामान ला हमला भूंजना है। का डालूँ तो ला दिखाऊँ संगवारी हूँ। मैं मिर्ची और लहसुन ला भूंजत हूँ, देख सकत हो थोड़ा सा तेल डाल के। एक से स्वाद है एकदम अच्छा आथे, और चटनी है मीठा थे भी है ना। भूंज देवे ता डंठल ला बाद में तोड़ूँ करके नहीं तोड़े हूँ। एक पूरा भूंज के मैं तैयार कर दे हूँ। देख सकत हो सरसों है, सौंफ है और जीरा है, मिर्ची है, नमक है ना, और लहसुन भी है। अब एक में नमक के पैकेट ले देखो एक बार और बताता हूँ। सरसों सौंफ ओकर बाद जीरा और ये मिर्ची और संगे मले हाँ लहसुन भुंजा गए तो दिक्कत नहीं, देख सकत हो है ना। 2 पोथी लहसुन डालत हूँ, कई जन मन खड़ा डालते, मैं पीस के डाल देता हूँ। एक में दिन भर सुखाए रहे हूँ, रात के 8 बजे थे संगवारी हो। अब मैं एमे मोवन देता हूँ है ना मसाला के। तो पहली तो मैं जी डालत हूँ करायत बीजा और अजवाइन थोड़ा सा स्वाद के बढ़ाए बर है ना। तो करायत बीजा अजवाइन ला पीसे नहीं हो इसने डाले हूँ, बाकी सब सामान ला पीसे। ओकर बाद थोड़ा सा मैं हिंग डालत हूँ, हिंग से स्वाद एकदम अच्छा आथे और जल्दी गलथे भी है ना। एक नमक ले हूँ, देख सकत हो आधा कटोरी नमक तो मैं पहले से मोवन में डाल दे रही हूँ। तेकर से मैं पैकेट के आधा ला ही डालूँ, पूरा नमक नहीं डाला हूँ मैं संगवारी हो। ओकर बाद में जितना भी मसाला पीसे हो तेला डालूँ। देख सकत हो मिर्ची और लहसुन पीसे रहे हो, और सरसों मेथी जीरा और सौंफ पीसे हो तेला सब ला मिक्स करके
अब एला में हा चम्मच में मोहू संगवारी हो, हाथ में नहीं मोहो काबर एमे मिर्ची डाल गे है ना। अब ये हरे सरसों के तेल, आधा किलो सरसों तेल डाल हूँ संगवारी हो। ये थोड़ा 1 किलो है, थोड़ा सा कम है 1 किलो में, तो मैं एला आधा ही डाल हूँ। मोवन करके धूप दिखाना है एक बार फिर से, मोवन मसाला सहित है ना। तो एक में आधा तेल ला डाले हो, आधा ला रख दे हो। और बताए हो ना एमे चम्मच से मोवन करो काबर एमे मिर्ची डाले, हाथ एकदम भर भरा थे अज्ञात थे ते कर से थी। एकदम अच्छे से मिला देना है हमला सभी मसाला ला, अल्टी पलटी करके मस्त। तेल है जितने ज्यादा लगे रही उतने मसाला है चटनी में चिपकी है ना। ओकरा हल्दी ला में डाले भर भुला गे रहे संगवारी हो, तेकर से एकरा में है 3 चम्मच अभी हल्दी डाले हो छोटे चम्मच में, काबर 2 से 3 चम्मच पहले मोवन भी दे रहे हो, तेकर से कम डाले हो। देख सकत हो चटनी बहुत सुंदर दिखत है। और कौन कौन ला चटनी खाना पसंद है आम के तेला बताओ संगवारी हो। मैं तो मेलत हूँ तभी एकदम अच्छा से खुशबू आते, चटपटा जैसे खट्टा मीठा है ना। तो एक देख सकत हो मैं हम मस्त से एला मोवन करके धूप दिखा दे हूँ। धूप दिखाए के बाद डब्बा में भर दे हूँ संगवारी हो। अभी देख सकत हो है ना एकदम अच्छा से। एक दिन एला धूप दिखाए हैं पूरा मसाला मोए के बाद, ओकर बाद में डब्बा में भर के रख दे हो संगवारी हो। तो देख सकत हो ऐसे धरत हो मेहा आम की चटनी ला। आप मन ह कैसे धरत हो तेला बिल्कुल कमेंट करके बताओ संगवारी हो। ये हरे मोर धरे के तरीका चटनी, आप मन के तरीका भी कमेंट में बताओ कैसे धरत हो तेला। एला मैं हिला दे हो अच्छे से, तो और ज्यादा अच्छा से दिखत है चटनी है, चटपटा है ना। कौन कौन ला चटनी देख के लाला चाहते तो ला कमेंट में बताओ है ना। तो ये हरे संगवारी हो आम के चटनी, ए साल के नवा आम के चटनी संगवारी हो। पसंद आई तो एक लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो संगवारी हो। आम के चटनी धरे हम मैं है जिला आप मन के बीच शेयर करे हम। कैसे लगी संगवारी हो, बने लगी ना जरूर से बने लगी सो ही। आम के चटनी तो बहुत अच्छा लगते है ना। और गर्मी के मौसम में तो आम के चटनी खाए में मजा आ जाते। बासी संग खा ले, भात के संग खा ले, और पराठा रोटी के साथ खा ले, जेमे जेकर जैसे इच्छा वैसे चटनी ला खा सकते हैं ना संगवारी हो। और लइका मन तो धो धो के खा लेते, पानी में मसाला धोली ही और इसने खाते है नहीं। तो चटनी में है ये मौसम के धर दे हो आम के संगवारी हो। आप मन धरे हो कि नहीं तहुल कमेंट करके बताओ। और मैं धरे हो तेला शेयर करे हो आप मन के बीच, कैसे लगे तहुला कमेंट करके बताओ। तो आज के स्वाद में बस इतना संगवारी हो, फिर मिलते हैं नवा स्वाद के साथ। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय।